एक प्रागैतिहासिक अजगर बालवारी में घुस आया। शिक्षिका डर के मारे सांस रोक ली। अजगर जाने वाला था, तभी लड़की की फोन घड़ी बज उठी। शिक्षिका डर गई, उसे ठंडा पसीना आ गया। उसने स्विच बंद करना चाहा, पर बंद नहीं कर सकी। जियाओमी ने घड़ी को हाथ से ढक दिया। उसे पता नहीं था अजगर आवाज सुनकर कैबिनेट तक आ गया। दोनों इतने डरे कि डायपर गीले हो गए। तभी अजगर ने अपना खूनी मुंह खोला। सौभाग्य से शिक्षक ने कैबिनेट का दरवाजा तोड़ दिया। इससे अजगर और क्रोधित हो गया। अजगर महिला पर हमला करने वाला था, तभी लड़की डर के मारे भाग गई। अजगर ने स्वादिष्ट शिकार देखा और लक्ष्य बदल दिया। सौभाग्य से प्रिंसिपल समय पर आ गया। उसने गोबर के कांटे से अजगर का मुंह बंद किया और उसे खिड़की से बाहर धकेल दी।